नमस्कार दोस्तों, यह मल्ली क्षेत्र जो कि सिक्किम की शुरुआत का इलाका है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा पेड़ है जिस पर बहुत सारे फूल और फल लगे हुए हैं। यह पौधा एक रहस्य से भरा हुआ है। इस रहस्य को अभी तक वनस्पति शास्त्र के छात्र और वैज्ञानिक तथा पर्यावरण अध्ययन के छात्र और वैज्ञानिक सुलझा नहीं पाए हैं। इसकी रहस्यमय शक्तियों को जानने के लिए आपको यहाँ पर आना पड़ेगा और इस पौधे को देखना पड़ेगा तथा इसका सैंपल कलेक्शन करने में मेरी पसीने छूट गए, इसलिए मैं इसका काम नहीं कर पाया। धन्यवाद।